Assalamu alaikum. Today we are going to discuss one of the most favorite areas of examiner, that is democracy. And almost 15 to 20 topics have been asked by the examiner in different papers about democracy. First of all, we need to understand all important actors in a democratic state. That would be the roadmap for you when it comes to discussing any topic related to this political system. So first of all, we need to understand essentials of democracy. You need to keep these things in mind, that if we wish to bring democracy in a state, if we want to adopt democracy as a political system, then these prerequisites need to be ensured. Now these five things, as long as they are not present in our society, you cannot imagine that democracy would take roots in that society. Freedom of media, as long as media is not free in a state, democracy cannot hope to take a sigh of relief. Because ultimately, this very thing is important for efficiency, for accountability, for guiding the government, for becoming the link between the public and the government. Media. According to political scientists, all of you know that it is fourth pillar of state. So why this is fourth pillar of state? According to political scientists, the function of political communication in a state is as important as the flow of blood in human body. Because ultimately this communication and media becomes a link for this communication. This is media that is responsible for interest articulation. That this media is presenting the interests of masses in front of the government. And again, this media is important for interest aggregation. As long as a person sitting in Lahore doesn't know the requirements of people in Rajanpur, how would we, or a political party or a political boss is sitting here, he would be able to understand and then ensure protection of some of the rights of the people in Rajanpur only through media. This is called interest aggregation, that you are accepting some of the interests and removing some of the interest from the masses. So in the end, you are a democratic political party tries to present a collective manifesto. That manifesto is somehow collection of multiple interests from the society, which is interest aggregation, and media is important for that. Independence of judiciary, this again, because this is the political system that believes in justice and
which uses justice as one of its foundational principles, that it was injustice in monarchical form of government, and it was injustice in Europe or in any other state, which ultimately led the people to rebel against the tyrannies of the state. This system ensures justice and tolerance to dissent. Now Pakistan and even United States of Trump's time presents this classic example that if political tolerance to dissent, which means political tolerance, which means any kind of tolerance to differences of culture, tolerance to differences of race and religion, and tolerance to differences of politics. If this tolerance is not present, then the fate of democracy would just like be like Pakistan. In Pakistan, we have political polarization. So political polarization, intolerance to dissent, strikes at the very roots of democracy. So this is again an essential or a prerequisite of democracy. If we want to implement democracy in a state, तो सबसे पहले ये सारी चीजें कवर होनी चाहिए. उसके बाद आ गया जी इकोनॉमिक ग्रोथ. भूखे पेट का जो कंसर्न है वो अगले टाइम की रोटी है, पॉलिटिकल पोलराइजेशन नहीं है. तो पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन नहीं है, डेमोक्रेसी चलती है पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन पे. तो अब अगर आप एक गरीब माशरे में लेके आएंगे तो उसमें तो पीस एंड स्टेबिलिटी नहीं होगी. पीस एंड स्टेबिलिटी जो है ये उसके प्री रिक्वायरमेंट्स में है डेमोक्रेसी में. अगर वहां पे पीस नहीं है, पॉलिटिकल पार्टीज कंसेंसस कैसे बिल्ड हो सकता है? आपकी सोसाइटी में 70% लोग 80% लोग गुर्बत का शिकार है, और बाकी 20% और इवन एक्सट्रीम बात करें तो यहाँ पे तो मोस्ट ऑफ द सोसाइटीज में 1-2% जिनको आप इलीट कह सकते हैं, 3% आपके 97 रिसोर्सेज पे काबिज है. तो जब इतनी एक्सट्रीम इनइक्वालिटी होगी, पावर्टी होगी, तो वहां पे इकोनॉमिक एक्टिविटी होगी, वहां पे एजिटेशनल पॉलिटिक्स होगी, वहां पे वायलेंस ऑफ कॉन्फ्लिक्ट होगा, वहां पे क्राइसिस ऑफ नेशनल इंटीग्रेशन होगा, जो कि सूटेबल नहीं है डेमोक्रेसी के लिए. क्योंकि इस डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल सिस्टम चलता है कंसेंसस पर. आप इकोनॉमिकली इनइक्वल स्टेट में कंसेंसस ला ही नहीं सकते, और जहां पे कंसेंसस नहीं है इसका मतलब है बहुत से लोगों की वॉइस नहीं सुनी जा रही. बहुत से लोगों की वॉइस पर वो फिर इसका जो स्लोगन है पॉलिटिकल जस्टिस या पॉलिटिकल इक्वालिटी वही खराब हो रहा है. तो ये है इस, और एजुकेशन क्योंकि अल्टीमेटली ये अवाम की गवर्नमेंट है, तो सिविक सेंस, सिविक एक्टिविज्म, अकाउंटेबिलिटी, पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन, सिलेक्शन ऑफ विजनरी रूलर्स, ये सारे काम किसने करने हैं? अवाम ने करने हैं. तो ये सब कुछ नहीं हो सकता. ये तो हो गया कुछ इसके प्री रिक्विजिट्स. हम सिर्फ एज अ पॉलिटिकल सिस्टम इसको समझ रहे हैं. फिर आगे एग्जामिनर ने जो भी इसकी स्टेटमेंट्स दी, इसके फंडामेंटल स्लोगन्स क्या हैं? डेमोक्रेसी के ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं? अचीव क्या करना चाह रही डेमोक्रेसी? क्या अचीव करना चाह रही डेमोक्रेसी? खाली इनपुट, आगे मजीद टाइप्स पे नहीं जाते. और कोई है ऑब्जेक्टिव्स इसके एज अ पॉलिटिकल सिस्टम? कोई डेमोक्रेसी इक्वालिटी की बात करती है, इसमें पॉलिटिकल इक्वालिटी आ जाती है, इकोनॉमिक इक्वालिटी आ जाती है, सोशल इक्वालिटी आ जाती है. जस्टिस की बात करती है कि यह पॉलिटिकल सिस्टम ऐसा जिसमें जस्टिस होगा. ह्यूमन राइट्स की प्रोटेक्शन की बात करती है, लॉ, रूल ऑफ लॉ होगा, वेलफेयर ऑफ द मैसेज होगा.
और ये वो चीज है वेलफेयर ऑफ द मैसेस जिसको हर पॉलिटिकल सिस्टम अचीव करना चाह रहा है और यहीं से असल में खड़ा है। ये बाकी सारी चीजें बाद में यहीं से असल खड़ा है कम्युनिज्म का, यहीं पे सोशलिज्म का या इस्लामिक पॉलिटिकल जो भी रिलीजियस पॉलिटिकल थियोक्रेटिक स्टेट हो या डेमोक्रेटिक स्टेट हो। इवन जो अनार्किस्ट है, अनार्किस्ट जो किसी पॉलिटिकल सिस्टम को फेवर नहीं करते, वो भी ये कहते हैं कि वेलफेयर ऑफ द मैसेस के लिए जरूरी है कि गवर्नमेंट ही ना हो, वो भी किसी चीज को बेस बनाते। इसके अलावा आपको कोई और ऑब्जेक्टिव बताओ? सोवरेनिटी। ये वैसे पहले नंबर पे आ जाएगा, सॉवरेंटी ऑफ द मैसेस। डेमोक्रेसी एज ए पॉलिटिकल सिस्टम एंश्योर करता है, डेमोक्रेसी एज ए पॉलिटिकल सिस्टम लोकेशन ऑफ सॉवरेंटी डिसाइड करता है कि सॉवरेंटी है किसके पास, किसी एक बंदे के पास है, किसी बॉडी के पास है, या अवाम के पास है। तो अल्टीमेटली अच्छा, अब हमने कुछ प्री रिक्विजिट्स पे बात की थी। जैसे ही वो प्री रिक्विजिट्स हैं, उसी तरह वो डेमोक्रेसी के जो है वो स्लोगन्स भी हैं, ऑब्जेक्टिव्स भी हैं। मिसाल के तौर पे इकोनॉमिक ग्रोथ, यहां पे डेमोक्रेसी के लिए पॉलिटिकल स्टेबिलिटी या पीस जरूरी है, वहां पे डेमोक्रेसी के लिए ये भी जरूरी है कि डेमोक्रेसी लेके आएगी पीस एंड स्टेबिलिटी, पीस लॉजिक भी बन सकती है। पीस एंड स्टेबिलिटी इसमें आते कैसे हैं? पीस एंड स्टेबिलिटी आते इससे हैं। तो ये एक तो सबको वॉइस देती है, इंक्लूजन है इस सिस्टम में, हर पॉलिटिकल जो ओपिनियन है उसको सुना जा रहा है, हर किस्म की वॉइसेस सुनी जा रही हैं और उनको इंक्लूड किया जा रहा है पॉलिटिकल प्रोसेस में। कंसेंसस ओरिएंटेड है आपका सिस्टम। अब तरतीब में ये चीजें ऊपर नीचे हो जाएंगी। फॉर एग्जांपल को जो मैंने पहले मेंशन करना चाहिए था, एक पीस हो गया इंटरनल लेवल पे, ग्लोबल पीस हो गया, इसमें आपको वॉर को कंट्रोल करना है। अच्छा, ये सारी चीजें थी जो नेशनल लेवल पे हैं। डेमोक्रेसी एज ए पॉलिटिकल सिस्टम, यही चीजें इंटरनेशनल लेवल पे भी चाहता है, इंटरनेशनल लेवल पे भी चाहता है डेमोक्रेसी इसी तरह की चीजें हो। तो अब अगर हम इसको इंटरनेशनल, ये चीज इंपॉर्टेंट है कि आपको असल में वो दे देता है कि जियोपॉलिटिक्स कैसे एक थ्रेट है। फिर आपको उस एंगल से पता होना चाहिए कि जियोपॉलिटिक्स को कैसे थ्रेट है, तो उस हिसाब से हम इसके एसेंशियल्स देख सकें। इसमें एक फ्री एंड फेयर इलेक्शंस भी आना था, इसके जो ऑब्जेक्टिव्स हैं उसमें। अब वही उसी चीज को आप मतलब पहले इलेक्शंस का सिस्टम है ही नहीं है, तो फिर तो वो कोई इस तरह का सिस्टम ही नहीं है, तो फिर तो वो आएगा नहीं प्री रिक्विजिट्स में। अदरवाइज प्री रिक्विजिट्स में भी आ जाएगा और इसके फंडामेंटल स्लोगन्स में भी आएगा कि लोगों की चॉइस, पॉलिटिकल चॉइसेस को रिस्पेक्ट उसी तरह किया जा सकता है अगर इलेक्शन फ्री एंड फेयर हो। अब यहां पे हम देखते हैं इसका इंटरनेशनल लेवल पर डेमोक्रेसी क्या चाहती है। यहां से आप इसको रिलेट किससे करना है, यहां पे डेमोक्रेसी को अगर आप इंटरनेशनल लेवल पे बात करते हैं, तो आपका जो वर्ल्ड ऑर्डर है वो लिबरल वर्ल्ड ऑर्डर है, और लिबरल वर्ल्ड ऑर्डर का मतलब ही डेमोक्रेसी है, उसमें वही सारी चीजें रिफ्लेक्ट होंगी। अगर आप इंटरनेशनल लेवल पर डेमोक्रेसी के स्लोगन्स क्या हैं, ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, उनकी बात करते हैं, तो पहले नंबर पे तो
इंटरनेशनल गवर्नेंस की बात करेगी ना कि आपकी जो गवर्नेंस द वेरी कॉन्सेप्ट ऑफ गवर्नेंस है वो भी अब इंटरनेशनलाइज हो गया है। और कुछ जिसको हम डिस्कस कर सकते हो? सर, प्रमोशन ऑफ इंटरनेशनल लॉ, इंटरनेशनल लॉ, ग्लोबलाइजेशन, वो चीज हम फिर यहाँ पे ले आएंगे इंटरनेशनल गवर्नेंस में। yes. और की बात, एंड स्टेट सोवरेनिटी। यस, प्रिंसिपल ऑफ सॉवरेन इक्वालिटी ऑफ स्टेट्स, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि आप इंटरनेशनल लेवल पे डेमोक्रेसी को कैसे देखते हैं। इंटरनेशनल गवर्नेंस, अब आपकी बहुत सारे इश्यूज, बहुत सारे फैसले आपकी रियासत नहीं लेगी बल्कि दुनिया की रियासतें मिलकर लेंगी। अब इसकी क्लासिक एग्जांपल जो इंटरनेशनल गवर्नेंस की है ना, वो यूएनओ से भी बड़ी एग्जांपल यूरोपियन यूनियन है। यूरोपियन यूनियन की ट्रेड पॉलिसी, यूरोपियन यूनियन की क्लाइमेट पॉलिसी, यूरोपियन यूनियन की सिक्योरिटी पॉलिसी, यूरोपियन यूनियन की इकोनॉमिक पॉलिसी, ईच एंड एवरीथिंग इज डिसाइडेड बाय द यूरोपियन पार्लियामेंट, जो एक जॉइंट पार्लियामेंट। फिर यूएनओ, IMF, World Bank वगैरह तो इसके एग्जांपल्स हैं, जो आप पूरी दुनिया के ट्रेड के रूल्स सेट कर रही हैं कि इन पैटर्न्स पे ट्रेड होगा।
तो जो गवर्नेंस है वो इंटरनेशनलाइज होगी क्योंकि स्टेट्स रह एक दूसरे के साथ रही हैं, एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट, ग्लोबल वर्ल्ड है, ग्लोबलाइज्ड कम्युनिटी है, ग्लोबल विलेज है, तो फिर इंटरनेशनल फिर गवर्नेंस भी इकट्ठे होगी, फैसले भी इकट्ठे होंगे। ओपन बॉर्डर्स मूवमेंट ऑफ द पीपल, माइग्रेशन, माइग्रेशन को सपोर्ट करती है डेमोक्रेसी। अब अगर डेमोक्रेसी को जब बहुत ज्यादा चैलेंज हुआ है ना, तो यही रीजन बनी है ग्लोबलाइजेशन के अगेंस्ट जाने की। जो वेस्ट ग्लोबलाइजेशन के अगेंस्ट गया उसमें एक और बड़ी रीजन थी माइग्रेशन, पर ये ओपन बॉर्डर्स की करती है, सॉफ्ट बॉर्डर की बात करती है, कल्चरल लिंक्स की बात करती है, पीपल टू पीपल कॉन्टेक्ट की बात करती है, मूवमेंट को बहुत हद तक रेस्ट्रिक्शंस रिमूव, ये तो नहीं कह सकते कि फ्री है, रेस्ट्रिक्शंस बहुत। अब इसको देखिए, इसका ये बात डेमोक्रेसी ने क्यों की, क्यों है, बहुत पीछे नहीं, सिर्फ नेपोलियनिक एरा के आप यूरोप में चले जाएं तो वहां पे उस कंधे को वैसे ही मार दिया जाता था, एक क्राइम समझा जाता था जो अपने मुल्क से मूव करता था कहीं और। तो बॉर्डर्स के ऊपर इतनी ज्यादा रेस्ट्रिक्शंस थी और ये काम किया हुआ था जो खास तौर पे बहुत एक्सट्रीमली डेमोक्रेटिक स्टेट थी। रशिया की बात कर ले अगर हम जो है वो पोलैंड की बात कर ले, इस तरह की जो स्टेट्स थी, ऑस्ट्रिया की बात कर ले, ये जो मेटरनिक था इसने बहुत शिद्दत से ये सब किया हुआ था काम। और इसी की एक एग्जांपल हम मॉडर्न डे में नॉर्थ कोरिया की देखते हैं, वो आपको कहीं निकले नहीं देते ताकि आप किसी भी रेवोल्यूशनरी आइडिया, किसी चेंज, किसी नई न्यू बात को एक्सेप्ट ही ना करें। जो स्टेट प्रोपेगेंडा कर रही है, जो स्टेट आपको पढ़ा रही है, स्टेट आपको बता रही है, उसी के मुताबिक रहे। तो मूवमेंट ऑफ द पीपल पे सख्ती थी, इस वजह से डेमोक्रेसी ने यह मूवमेंट रिलैक्स किया, रेस्ट्रिक्शंस कम किए, माइग्रेशन को एक्सेप्ट किया, फ्री ट्रेड। अब जो ऑटोक्रेटिक स्टेट्स थी, अथॉरिटेरियन थी, मोनार्कियल स्टेट्स थी, वहां पे इसका उलट क्या है, यानी यहां पे अगर नेशनलिज्म आ जाएगा तो वो उसका उलट हो जाएगा, प्रोटेक्शनिज्म, सेल्फ सफिशिएंसी। जबकि ये बात करता है इंटरनेशनल इकोनॉमिक इंटरेस्ट की, तो फ्री ट्रेड है ताकि सभी को फायदा हो, प्रोटेक्शन को ये सपोर्ट नहीं करता। डेमोक्रेसी एज ए इंटरनेशनल पॉलिटिकल सिस्टम, या इसको हम वर्ल्ड ऑर्डर भी अगर कह लें तो। ह्यूमनिज्म की बात करता है, नेशनलिज्म और पॉपुलिज्म की, इस पॉपुलिज्म की बिल्कुल गुंजाइश नहीं है, नेशनलिज्म सर्टन लिमिट्स और बाउंड्रीज में इसकी गुंजाइश है, हाइपर नेशनलिज्म, एक्सट्रीम नेशनलिज्म, आर्डेंट नेशनलिज्म, फर्वेंट नेशनलिज्म की गुंजाइश नहीं है यहाँ पे, एक्सक्लूसिव नेशनलिज्म की गुंजाइश नहीं है यहाँ पे, पॉपुलिज्म की गुंजाइश, हाँ खाली नेशनलिज्म है तो वो उसकी गुंजाइश बन जाती है। लेकिन ग्लोबल वर्ल्ड जो है ना, वो ग्लोबलाइजेशन भी कहती है कि ह्यूमनिज्म बड़ी चीज है, ये अलग बात है कि हर स्टेट चलती है अपने नेशनल इंटरेस्ट पे। ह्यूमन राइट्स इंटरनेशनल लेवल पे प्रोटेक्ट करने की बात करती है डेमोक्रेसी, तो इसी का रिजल्ट है। जो स्टेट्स मिलते वहां पे यूएनओ में, वो अब अलग डिस्कशन अलग है कि अपने अगर उनके नेशनल इंटरेस्ट वो कहीं पे हो रहा हो, अब उनके अपने जो है वो एलाइज के ह्यूमन राइट्स अफेक्ट हो रहे हो तो वहां पे फिर सब कुछ हो जाता है, अदरवाइज तो बहरहाल नेशनल ह्यूमन राइट्स को प्रोटेक्ट करने की बात करती है। और इसका एक लॉजिकल बात हम अगर हम करें कि इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन से हट के जो सिविल सोसाइटी है और जो आपकी ह्यूमन राइट्स की प्रोटेक्शन की ऑर्गेनाइजेशन है, जैसे एमनेस्टी इंटरनेशनल है या ह्यूमन राइट्स वॉच है, उनका तो रोल है, नो डाउट रोल है, एटलीस्ट वो इतना जरूर करती हैं कि उनको एड दे देती हैं, वहां पे फूड दे देती हैं, शेल्टर दे देती हैं, और इंटरनेशनल लेवल पे इश्यूज को हाईलाइट करती हैं, जो कि एक बहुत सर्विस है। ह्यूमन राइट्स की बात होगी, मल्टीलैटरलिज्म, ये है कि आपने जो ग्लोबल इश्यूज हैं उन पे मिलजुल के काम करना है, तो मल्टीलैटरलिज्म अपने जो इंटरेस्ट्स हैं हर स्टेट के उनको प्रोटेक्ट करने के लिए भी आप ऐसे फोरम्स बनाए जिसपे मल्टीपल स्टेट्स एट अ टाइम आप डिस्कस, मतलब ये यू समझ लें किसम की पार्लियामेंट है, जैसे यूएनओ एक वर्ल्ड पार्लियामेंट का दर्जा रखती है, इसी तरह मल्टीलैटरलिज्म कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है वो आपकी एक मिल बैठने की जगह है जहाँ पे आपने कलेक्टिव डिसीजन मेकिंग करनी है, यहाँ पे आपने कलेक्टिव डिसीजन मेकिंग करनी है। डिप्लोमेसी फॉर इंटरनेशनल पीस ही मल्टीलैटरलिज्म भी कह सकते हैं, बहरहाल इसको डिप्लोमेसी के बजाय आप इसको कह दें कि पीस फॉर डिस्प्यूट रेजोल्यूशन मैकेनिज्म्स, पीस फॉर डिस्प्यूट रेजोल्यूशन मैकेनिज्म्स कह सकते हैं, ये इंटरनेशनल पीस या वॉर के लिए उसकी
अलावा ये इंक्लूजन की बात करती है। अब यहां पे इंक्लूजन क्या है, यहां पे इंक्लूजन का तकाजा ये है कि अगर यहां से कोई बंदा कोई बुद्धिस्ट चला गया, यहाँ पे बर्मा से चला गया, इंडिया से चला गया, अफगानिस्तान से, पाकिस्तान से, कोई मुस्लिम है, कोई क्रिश्चियन है, व्हाटएवर, बाहर जाके अगर बैठे हुए हैं तो वहां पे उनके खिलाफ डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। एक क्रिश्चियन स्टेट में भी तमाम इंसानों को जो विदिन बॉर्डर्स हैं अब वो इक्वल सिटीजन है। अब इक्वालिटी का कंसेप्ट वहां पे होगा कि अब वहां पे दूसरी रेसेस के भी जो लोग हैं वो इक्वल हैं। तो इसमें फिर रेसिज्म और ज़िनोफोबिया की गुंजाइश नहीं है। अगर हम डेमोक्रेसी के एसेंशियल्स की बात करें, उनको ग्लोबल इकोनॉमिक जस्टिस, वहां पे हमने खाली जस्टिस की बात की थी, उसकी फिर डाइट। अब ग्लोबल जस्टिस क्या होगा? ग्लोबल जस्टिस ये होगा कि आप थर्ड वर्ल्ड के साथ कोऑपरेट करें, उनको टेक्नोलॉजी ट्रांसफर करें, और क्या हो सकता है, उनके साथ ट्रेड फेयर हो, म्यूचुअली विन विन कोऑपरेशन हो उनके साथ, उनके साथ ट्रेड के साथ कंडीशनैलिटीज ना लगी हुई हो, और उनके साथ ट्रेड इस तरह का हो कि अगर आप उनसे कुछ दे रहे हो तो उनसे कुछ ले भी लें, आपका जो एक्सचेंज है वो फेयर हो, आपका एक्सचेंज ये ना हो कि मतलब आप उनको अपने उनसे रॉ मटेरियल ले रहे हैं और बहुत थोड़ा ले रहे हैं, अल्टीमेटली वहां पे ट्रेड डेफिसिट क्रिएट हो रहा है। तो इस किस्म के ट्रेड पैक्स हों थर्ड वर्ल्ड के साथ के उनके लिए भी उतना ही बेनिफिट हो जितना आपके लिए हो। तो ये इंटर ग्लोबल इकोनॉमिक जस्टिस है, जिसमें क्लाइमेट जस्टिस, क्लाइमेट मैंने एक बात की कि ट्रेड के जो इंटरनेशनल जो इंस्टीट्यूशंस हैं, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, वो इंक्लूसिव हों, वो फेयर हों टुवर्ड्स थर्ड वर्ल्ड स्टेट। और क्लाइमेट जस्टिस एक न्यू बात आई है कि जो क्लाइमेट जस्टिस है उससे भी जो उनका नुकसान हुआ है ड्यू टू द एक्टिविटीज ऑफ द डेवलपिंग वर्ल्ड, जो थर्ड वर्ल्ड में जो नुकसान हुआ है तो क्लाइमेट जस्टिस के जरिए उनको कंपनसेट किया जाए। प्रिंसिपल ऑफ सॉवरेन इक्वालिटी ऑफ स्टेट्स, कोई किसी के मैटर्स में इंटरफेयर नहीं कर सकता, चाहे जिसका जितना मर्जी साइज है, और किसी कोई भी कॉलोनाइज नहीं कर सकता, अटैक नहीं कर सकता। तो टेरिटोरियल इंटेग्रिटी और सॉवरेनिटी जो है ये सब की बराबर है। ये है डेमोक्रेसी इंटरनेशनल लेवल पे। अब हम इस काबिल होंगे कि हम अगर पॉपुलिज्म पे ऐसे आता है या जियोपॉलिटिक्स पे ऐसे आता है तो वो कर सकें। सबसे पहले बहुत लंबा चौड़ा नहीं, दो स्टेटमेंट्स करते हैं जो लोकल लेवल पे मतलब क्यों समझना है कि इंटरनेशनल लेवल पूरी दुनिया में किसी भी मुल्क की डेमोक्रेसी के लिए वो यूनिवर्सल थिंग है। Democracy plus illiteracy, ये आसान है। Democracy and illiteracy cannot move together. जल्दी जल्दी बताएंगे इसमें क्या पॉइंट्स आ सकते हैं। Democracy के essentials मैंने आपको लिखवा दिए, तो क्या हो सकता है? सब लोग illiterate हो गए तो democracy। देखो बड़ी सिंपल चीजों पे आ जाओ, अगर लिटरेसी है या इस तरह बात कर ले, इलिटरेसी है तो रूल ऑफ लॉ नहीं होगा, इलिटरेसी है तो इलेक्शंस वुड नॉट बी फ्री एंड फेयर एज दे वुड बी स्टोलन। इलेक्शंस लोगों को पता ही नहीं है, लोगों को मतलब इलिटरेसी में तो ये है ना कि एक बंदे से पांच छुपे लगवा दो, लोगों को बिल्कुल सेंस नहीं है। इलेक्शंस एसेंशियल्स पे बात करें, इलेक्शंस फ्री एंड फेयर नहीं होंगे, इकोनॉमिक ग्रोथ होगी, इलिटरेसी स्टेटमेंट। हमने प्री रिक्विजिट्स में कहा था कि अगर वहां पे इकोनॉमिक ग्रोथ मुनासिब है तो तब ये सिस्टम लॉन्च ही नहीं किया जा सकता जब तक एक मुनासिब लेवल ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं है। इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं होगी तो उससे सोसाइटी में मजीद डिस्कॉर्ड पैदा होगी। इलिटरेट स्टेट है तो पॉलिटिकल पोलराइजेशन होगी, इलिटरेट स्टेट है तो पॉलिटिकल पोलराइजेशन होगी, मजीद होगी ना। पॉलिटिकल इनटॉलरेंस यानी कि इलिटरेसी और टॉलरेंस, हाईएस्ट रिजल्ट ऑफ एजुकेशन इज टॉलरेंस, हेलेन केलर कहते हैं। तो इनटॉलरेंस होगी, इंटॉलरेंस होगी तो वो वैसे पॉलिटिकल इंटॉलरेंस एक डेथ नेल है फॉर डेमोक्रेसी। अच्छा, उसके बाद कंसेंसस हो सकता है उन सोसाइटीज में, इलिटरेट सोसाइटीज में कॉन्फ्लिक्ट ही इतने होते हैं कि वहां पे कंसेंसस नहीं हो सकता, और यह सिस्टम कंसेंसस ओरिएंटेड है। तो ये सेंसस हैं जिन पे हम बात कर रहे हैं, सर्वाइजेशन ऑफ फंडामेंटल एंड ह्यूमन राइट्स। बस अब जो हमने सेट मतलब हम सिर्फ एग्जांपल ले रहे थे, अब आगे आप पॉइंट्स बना लेंगे, कुछ 6-7 मैंने डिस्कस किए हैं तो 9-10 का आपने थीसिस बनाना है। तो आगे फिर इसमें लॉजिकली इस ऐसे में बनता ही यही है कि इलिटरेसी के कॉजेस क्या है, इंपैक्ट्स तो उसने बहुत पूछ लिया है डेमोक्रेसी पर। तो इलिटरेसी के कॉजेस 5 पॉइंट्स वो आ जाएगा, फिर वे फॉरवर्ड 6 पॉइंट्स का आ जाएगा। मिसाल के तौर पर हम और भी पॉइंट्स पर बात कर लेते हैं कि अगर इलिटरेसी है तो उससे डेमोक्रेसी क्यों नहीं चल सकती।
अगर इलिटरेसी है तो उस स्टेट में जो गवर्नमेंट है वो